हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर आया हूँ iBall स्टूडियो L8 टावर स्पीकर की साउंड टेस्टिंग जो हो सकती है बहुत इंटरेस्टिंग एंड मज़ेदार। तो बने रहिए साथ में। उससे पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ लाल सब्सक्राइब बटन दबा के सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें।
ओवरऑल इस टावर स्पीकर को एक अच्छे स्पीकर में शामिल कर सकते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी, बेस, ट्रेबल सभी कुछ बहुत ही शानदार दिए गए हैं। तो ये थी iBall स्टूडियो L8 की साउंड टेस्टिंग। तो आगे मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।